आज डेल इंस्पिरन का फैन रिप्लेसमेंट कैसे किया जाता है या फैन क्लीनिंग कैसे करते हैं और डेल इंस्पिरन डीअसेंबल कैसे किया जाता है। यहाँ पे डेल इंस्पिरन का 15 मॉडल फैन रिप्लेसमेंट के बारे में आज का वीडियो है। अगर आपका सिस्टम ओवर हीटिंग हो रहा है या फैन आपका चल नहीं रहा है तो आप कैसे फैन को क्लीन करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, उसके बारे में आज वीडियो।